यहाँ पर दोस्तों नासा अपनी हेलीकॉप्टर मार्स पर भेज दिया है और वो अपने काम में लगा है। अभी उसको देख के चाइना भी अपनी एक हेलीकॉप्टर बनाने जा रही है जो कि मार्स पर भेजेगा। चाइना तो हर एक चीज़ का कभी करता है, तो ऐसे कैसे भूल सकता है। वो भी इस तरह का एक हेलीकॉप्टर बनाने जा रही है। क्यों हर एक देश मार्स पर हेलीकॉप्टर भेजना चाहता है? क्योंकि साइंटिस्ट देखना चाहते हैं कि मार्स का वायुमंडल कैसा है, क्या मार्स पर हेलीकॉप्टर उड़ सकता है या नहीं। जब इंसान मार्स पर रहेंगे तो क्या वो हेलीकॉप्टर उड़ा सकते हैं या नहीं, उसके बारे में रिसर्च करने के लिए हर एक देश मार्स पर हेलीकॉप्टर भेजना चाहता है। हमारा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन